أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم وقاتليهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوات پڑھیے گا اللهم صل على محمد وآل محمد آیت اس آیت کریمہ کے ذیل میں حب و بغض آل محمد کے عنوان سے گفتگو جاری ہے آج اس سلسلے کی یہ دوسری کڑی ہے کل ہم نے اس آیت کریمہ کے ذیل میں اہل سنت کے علماء اور مفسرین کی آراء کے پیش نظر یہ عرض کیا تھا کہ اس آیت مجیدہ میں جن قرابت داروں کی محبت کو کار رسالت کی اجرت قرار دیا گیا ہے ان سے مراد چار ہستیاں ہیں علی و فاطمہ اور حسن اور حسین اور عرض کیا تھا کہ ان چار ہستیوں کی محبت کے سلسلے میں مسلمانوں کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے اور تمام مسلمانوں کا اس پر اجماع ہے اور اس بات پر اتفاق ہے کہ ان ہستیوں کی محبت ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے۔ آج جو بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ قطع نظر قرآن اور سنت سے، یعنی اگر ہم ایک منٹ کے لیے قرآن اور سنت سے قطع نظر کر لیں تو بھی ہر انسان کی فطرت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ ان چار ہستیوں سے محبت کرے۔ یعنی اگر قرآن اور سنت نے ہمیں ان چار ہستیوں سے محبت کرنے کا حکم نہ دیا ہوتا یا کوئی شخص مسلمان نہ ہو اور قرآن و سنت کو نعوذ باللہ نہ مانتا ہو، اس کی بھی فطرت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ ان چار ہستیوں سے محبت کرے اور اس کے دل میں ان چار ہستیوں کی محبت ہو۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے لوگ جو مسلمان نہیں ہیں، غیر مسلم ہیں، وہ بھی اہل بیت علیہ السلام سے اپنی محبت اور عقیدت کا اظہار کرتے ہیں۔ جارد جرداق لبنان کا مشہور مسیحی ہے، مشہور رائٹر ہے، جس نے امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں اور سیرت میں بڑی معروف کتاب لکھی ہے جس کے دنیا کی کئی زبانوں میں ترجمے ہو چکے ہیں، صوت العدالت الانسانیہ، جس کے انگلش میں ترجمہ ہو چکا ہے دا وائس آف ہیومن جسٹس۔ یہ جارج جرداق، یہ مسلمان نہیں، یہ مسیحی ہے، لیکن اسے امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ والہانہ محبت ہے۔ اسی طرح آپ دیکھتے ہیں محرم کے دنوں میں کئی غیر مسلم جیسے ہندو، عیسائی، پارسی اور دیگر مذاہب والے مختلف انداز میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ تو ان چار ہستیوں کی محبت یہ انسانی فطرت کا تقاضا ہے، اس لیے کہ انسان کی فطرت میں ہے کہ وہ ہر کمال اور فضیلت سے محبت کرتا ہے اور ہر عیب اور نقص سے
नफरत करता है, ये इंसान की फितरत में शामिल है कि उसे फजाइल व मनाकिब व हसनात और खूबियों से मोहब्बत है और इसके मुकाबिल में उयूब व नकायस और रजायल से नफरत है। चुनांचे आप देखते हैं इंसान इल्म से मोहब्बत करता है और जहालत से नफरत करता है, सखावत से मोहब्बत करता है और कंजूसी से नफरत करता है, करामत से मोहब्बत करता है और घटियापन से नफरत करता है, शुजात और बहादुरी से मोहब्बत करता है और बुजदिली से नफरत करता है। हत्ता जिस इंसान के अंदर ये फजाइल नहीं होते, जो इंसान खुद बहादुर नहीं है, बुजदिल है, वो भी बहादुरी और शुजात से मोहब्बत करता है। उसका भी दिल चाहता है कि काश मैं भी बहादुर होता, मैं भी शुजा होता। तो ये इंसान की फितरत के अंदर शामिल है कि वो हर किस्म की फजीलत से मोहब्बत करता है और हर किस्म की रजीलत से नफरत करता है। इसका नतीजा ये है कि जब इंसान देखता है कि किसी शख्स के अंदर ये फजाइल पाए जाते हैं, फलां शख्स इन फजाइल और मनाकिब का हामिल है, तो इंसान को उससे भी मोहब्बत होने लगती है। इसी तरह इसके मुकाबले में जब देखता है कि फलां शख्स में ये उयूब और नकायस पाए जाते हैं जिनसे उसको नफरत है, तो इसके नतीजे में उसे उस शख्स से भी नफरत होने लगती है। जब इंसान को शुजात से मोहब्बत है तो उसके नतीजे में शुजात शख्स से भी मोहब्बत होती है, जब सखावत से मोहब्बत है तो सखी से भी मोहब्बत होती है। इसके मुकाबले में जब बुजदिली से नफरत है तो बुजदिल से भी नफरत होती है, जब कंजूसी से नफरत है तो कंजूस से भी नफरत होती है। खुलासा इसका नतीजा यह है कि इंसान को हर उस शख्स के साथ, उसकी फितरत का तकाजा है कि उसे हर उस शख्स के साथ मोहब्बत होती है जिसके अंदर फजाइल पाए जाएं, जिसके अंदर खूबियां पाई जाएं, और हर उस शख्स से नफरत होती है जिसके अंदर रजायल और उयूब व नकायस पाए जाएं। और अगर कोई शख्स फजाइल के इस मकाम पर पहुंच जाए कि वो सरापा फजीलत बन जाए और मनाकिब के इस दर्जे तक पहुंच जाए कि वो सरापा मनकबत बन जाए, और ऐसे मकाम पर पहुंच जाए कि खुद फजीलतों को उसके ऊपर नाज हो, तो उसके साथ मोहब्बत करना इंसान की फितरत का तकाजा है। उससे नफरत उसी शख्स को हो सकती है जिसके दिल में निफाक की बीमारी हो और निफाक की बीमारी की वजह से उसकी फितरत आलूदा हो चुकी हो, वरना कोई सालिम फितरत वाला शख्स ऐसे इंसान से नफरत नहीं कर सकता, ऐसे इंसान से दुश्मनी नहीं कर सकता। जब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम 25 साल के बाद पहली दफा मिंबर रसूल पर विराजमान हुए, मस्जिद नबवी खचा खच भरी हुई है, चाहने वालों का बहुत रश है, एक तिल धरने की जगह नहीं है, तो एक शख्स एक अरब मजमे के आखिर से उठा और आवाज देकर कहने लगा, याली वल्लाह लकद ज़य्यनत मिंबरा, याली कसम बखुदा आज आपने मिंबर को भी चार चांद लगा दिए, मिंबर ने आपको जीनत नहीं बख्शी, आपने मिंबर को जीनत बख्शी है, आप मिंबर के मोहताज नहीं है, मिंबर आपका मोहताज है। तो जिस शख्स की का मकाम ये हो, जिस शख्स की मंजिलत और मर्तबा ये हो कि खुद फजीलतों को उसके ऊपर नाज हो, उस शख्स के साथ कौन दुश्मनी कर सकता है। इंसान की फितरत में है कि उसके साथ मोहब्बत करे और दिल में उसकी मोहब्बत रखे, और इसी की वजाहत फरमाई पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मशहूर हदीस में, जो शिया सुन्नी किताबों के अंदर मौजूद है, मारूफ हदीस है। पैगंबर अकरम ने फरमाया,
لو ان الاشجار اقلام والبحر مداد والجن حساب والانس قطاب ما احصى فضائل علی ابن ابی طالب, کہ اگر دنیا کے تمام درخت کلمے بن جائیں, دنیا کے تمام سمندر روشنائی بن جائیں, دنیا کے تمام جن شمار کرنے والے اور حساب کرنے والے ہوں, اور دنیا کے تمام انسان لکھنے والے ہوں, تو بھی فرمایا یہ تمام کلمے لکھ لکھ کر ٹوٹ جائیں گی, تمام روشنائی ختم ہو جائے گی, تمام جن و انس لکھ لکھ کر تھک جائیں گے, لیکن علی ابن ابی طالب کے فضائل ختم نہیں ہوں گے. جس کے فضائل کا یہ عالم ہو, انسان تصور نہیں کر سکتا کہ تمام سمندروں کا پانی روشنائی بن جائے, دنیا کے تمام درخت کلمے بن جائیں. ایک درخت سے کتنے قلم بن سکتے ہیں, اور پھر ایک دیہات کے درخت سے, ایک باغ کے درخت کے, ایک شہر, ایک ملک, اور پوری دنیا اور پوری کائنات کے درخت کلمے بن جائیں, اور یہ سارے مل کر بھی علی کے فضائل کو نہیں لکھ سکتے. علی کے فضائل کا کیا عالم ہے؟ اور پھر علی کا مقایسہ کیا جاتا ہے, علی کا مقابلہ کیا جاتا ہے عرب کے بزرگوں کے ساتھ. امام احمد بن حنبل نے بہت خوبصورت تبصرہ کیا ہے امیر المومنین کے بارے میں, اور یہ ان کا تبصرہ مسلمانوں کی تقریباً اکثر جو مسند کتابیں ان کے اندر موجود ہے, جیسے فتح الباری ابن حجر عسقلانی کی جلد 7 صفحہ 81, تاریخ الخلفاء صفحہ 217, سوائق مورکہ ابن حجر مکی کی صفحہ 127, اور دیگر دسیوں ایسی معتبر اور مستند کتابیں اہل سنت کی. اس میں امام احمد ابن حنبل کا یہ تبصرہ موجود ہے کہ ان کے بیٹے نے, امام احمد بن حنبل کے بیٹے عبداللہ, وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے بابا سے پوچھا کہ اے بابا, یہ علی اور حاکم شام کے بارے میں جو کمپیریزن کیا جاتا ہے, ان کے درمیان جو مقابلہ کیا جاتا ہے, اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ تو امام احمد بن حنبل نے فرمایا, بیٹا در حقیقت بات یہ ہے کہ ان علی کان کثیر الاعداء ففتش اعداؤه بشیء یعیبونه به فلم یجدوا فجاءوا برجل فجاءوا الى رجل قد حاربه وقاتله فاتروه قیدا لعلی. کہتے ہیں بیٹا بات در حقیقت یہ ہے کہ علی کے دشمن بہت زیادہ تھے, علی بہت دشمنوں والا ہے, ان دشمنوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا کہ علی میں کوئی عیب تلاش کر سکے, لیکن وہ علی میں ایک بھی عیب تلاش نہیں کر سکے. جب انہیں علی میں کوئی عیب نہ ملا تو انہوں نے علی کے ساتھ دشمنی کا انداز بدلا, لذا وہ ایک ایسے شخص کو آگے لے آئے جو علی کا بدترین دشمن تھا, جس نے علی کے ساتھ جنگیں کی, علی کے ساتھ لڑتا رہا, اور انہوں نے اس کے فضائل بنا کر اس کو اٹھانا شروع کر دیا. تو امام احمد بن حنبل کا بڑا خوبصورت تبصرہ ہے کہ تمام دشمنان علی یہ کوششیں کرتے رہے ساری زندگی کہ علی میں کوئی عیب تلاش کر سکیں, لیکن انہیں علی میں کوئی عیب نہ مل سکا. اسی کو ہم معصوم کہتے ہیں کہ جو ہر قسم کے عیب سے بالا تر ہو. البتہ امام احمد بن حنبل نے صرف اس طرف کے بارے میں تبصرہ نہیں کیا, بلکہ دونوں طرفوں کے بارے میں تبصرہ کیا.
और दोनों के बारे में तबसरा बड़ा खूबसूरत है, जिस तरह अली के बारे में फरमाया कि इधर कोई ऐब नहीं है, इसी तरह हाकिम शाम के बारे में फरमाया कि उधर कोई फजीलत नहीं है, इधर कोई ऐब नहीं है और उधर कोई फजीलत नहीं है। और इमाम अहमद बिन हम्बल ने यह वाजे कर दिया कि हाकिम शाम के जितने फजाइल पढ़े जाते हैं, जितने फजाइल किताबों में लिखे हुए हैं, ये सब के सब जाली और दो नंबर है। और ये सारी कारस्तानियां दुश्मनाने अहले बैत की, अली के दुश्मनों की। वो अली के साथ दुश्मनी निकालना चाहते थे, उन्होंने दुश्मनी निकालने का जरिया ये समझा, ये करार दिया, वरना अली कहाँ और हाकिम शाम कहाँ कि इनके दरमियान मुकाबला कराया जाए। यही तो अली के सबसे बड़ा दर्द है। नाज़िर बलाग़ा में फरमाते हैं, कद अनज़ला निद्दाहर, कद अनज़ला निद्दाहर, कद अनज़ला निद्दाहर, हत्ता युकाल अली व फलां। तीन दफा फरमाया कि जमाने ने मुझे इतना गिराया, जमाने ने मुझे इस कदर गिराया, इस कदर गिराया कि मेरा क्यास हाकिम शाम के साथ होने लगा। और अली के ऊपर सबसे बड़ा जुल्म यही हुआ कि जंगे सिफीन में दो रुकनी कमेटी बनाई जाती है जो ये फैसला करेगी कि अली हक पर है या हाकिम शाम, कि ये हुकूमत अली का हक है या हाकिम शाम का। अरे अली का मुकाबला तो अंबिया के साथ नहीं हो सकता, ये जाए कि अरब के किसी बद्दू के साथ किया जाए। अली है नफ्स पैगंबर, नफ्स रसूल, लिहाजा जिस जिस पर रसूल अफजल, जिस जिससे रसूल अफजल, उस उससे नफ्स रसूल अफजल। ये वाजे सी बात है, इसमें किसी किस्म के शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है कि जब अली नफ्स पैगंबर हैं तो अगर पैगंबर अंबिया से अफजल हैं तो अली भी अंबिया से अफजल है। पैगंबर और अली दोनों एक नूर से खल्क किए गए, दोनों की हकीकत एक है। तो जब दोनों की हकीकत एक है तो जो पैगंबर से अफजल नहीं है वो अली से भी अफजल नहीं है, जिससे पैगंबर अफजल है उससे अली भी अफजल है। और अली के दो शहजादे हसन और हुसैन वो जवानाने जन्नत के सरदार हैं। तो अगर अंबिया जन्नत में जाएंगे और यकीनन जाएंगे तो वहां पर सरदारी होगी हसन और हुसैन की, अगर जन्नत में जाएंगे तो हसन और हुसैन की सरदारी में रहेंगे। तो अली का मुकाबला तो अंबिया के साथ नहीं हो सकता, अरब के किसी बद्दू के साथ कैसे हो सकता है। इसीलिए रिवायत है जनाबुल मवद्दत में, अहले सुन्नत की मारूफ किताब है जनाबुल मवद्दत, सैयद अली हमदानी शाफी, वो अब्दुल्ला इब्न उमर से रिवायत करते हैं। अब्दुल्ला इब्न उमर खुद बयान करते हैं, कहते हैं कि हम जब सहाबा के दरमियान फजीलत की तरतीब को बयान करते थे तो हम यूं बयान करते थे, अबू बकर, उमर और उस्मान। तो एक दफ़े एक शख्स ने मुझसे पूछा कि आप जब फजाइल, जब सहाबा के दरमियान फजीलत की तरतीब के लिहाज से उनके नाम लेते हैं तो आप दरमियान में अली का नाम ही नहीं लेते, अली कहाँ गए। तो कहते हैं मैंने उनको जवाब दिया, अली मिन अहले बैत ला युकासु बे अहद हुवा मा रसूलिल्लाह फी दरजते। कहते हैं मैंने उसको जवाब दिया कि हम जब बात करते हैं तो हम सहाबा के दरमियान फजीलत के लिहाज से तरतीब को बयान करते हैं। अली अहले बैत पैगंबर में से हैं, अली का किसी के साथ क्यास नहीं किया जा सकता, अली का किसी के साथ कंपैरिजन नहीं हो सकता। हुवा माँ रसूलिल्लाह फी दरजते, ये आखिरी जुमला बहुत अहम है। कहते हैं कि अली दरजे के लिहाज से पैगंबर अकरम के दरजे में है, अली का दरजा वही है जो पैगंबर अकरम का दरजा है। तो दर हकीकत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने आया मुबाहला में कलमे अनफुसना की तफसीर की, तफसीर फरमाई कि अली जब है नफ्स पैगंबर तो नफ्स पैगंबर यानी पैगंबर के जैसा
हर लिहाज से पैगंबर जैसा। तो जब वो हर लिहाज से पैगंबर जैसा है और नफ से पैगंबर है, तो ये हो नहीं सकता कि जिससे पैगंबर अफजल हो उससे अली अफजल ना हो। लिहाजा अब्दुल्लाह इब्ने उमर अभी वाजे कर दिया कि अली दर्जे में पैगंबर अकरम के साथ हैं। लिहाजा जिस तरह पैगंबर अकरम अम्बिया से अफजल हैं, अली भी तमाम अम्बिया से अफजल हैं। और इसी जनाबिल मवद्दत में ये रिवायत भी है कि अब्दुल्लाह इब्ने उमर, अब्दुल्लाह इब्ने अहमद इब्ने हम्बल, इमाम अहमद इब्ने हम्बल उनके बेटे ने इमाम अहमद इब्ने हम्बल से पूछा कि बाबा आप सहाबा के दरमियान फजीलत की तरतीब किस तरह बनाते हैं। तो उन्होंने फरमाया अबू बकर, उमर और उस्मान। इसके बाद वो खामोश हो गए। तो कहते हैं मैंने कहा या बता एन अली इब्न अबी तालिब, बस अली कहाँ गए, अली का तो अब नाम ही नहीं लिया। तो उन्होंने फरमाया अली मिन अहलिल बैत ला युकासु बी अहद ला युकासु बी हाउलाए, अली अहले बैत में से है। तूने मुझसे सवाल पूछा है सहाबा के बारे में, अली है अहले बैत में से, उनके अली के साथ इन लोगों का मुकायसा नहीं हो सकता, अली के साथ इन लोगों का मुकाबला नहीं हो सकता। तो जिसकी ये शान हो, जिसका ये मकाम हो, जिसका ये मंजिलत हो, उसका मुकायसा अंबिया के साथ ना हो सकता हो, तो उससे कोई इंसान साले फितरत वाला कोई इंसान उसे बोझ रख सकता है? उससे सिर्फ वही बोझ रख सकता है जिसके दिल में निफाक की बीमारी हो और निफाक की बीमारी ने उसकी फितरत को आलूदा कर दिया हो। सलावात पढ़िए। اللهم صل على محمد وآل محمد। तो दर हकीकत इमाम अहमद इब्न हंबल ने बहुत दकीक नुक्ते की तरफ इशारा किया कि हाकिम शाम के जो फजाइल किताबों के अंदर लिखे हुए हैं, जो फजाइल बयान किए जाते हैं, ये सब जाली और दो नंबर है। असल मकसद अली के साथ दुश्मनी निकालना है। असल मकसद अली के खिलाफ अपने दिल की भड़ास निकालना है। और आज भी ये सिलसिला जारी है। आज भी आप देखते हैं टीवी पर हाकिम शाम के कसीदे पढ़े जा रहे होते हैं, फजाइल बयान किए जाते हैं। इमाम अहमद बिन हंबल के बकौल ये तमाम फजाइल झूठे और दो नंबर हैं। और तमाम लोग जो फजाइल बयान कर रहे हैं ये सब दरहकीकत अली के दुश्मन हैं। ये अली के साथ डायरेक्ट दुश्मनी नहीं कर सकते क्योंकि इन्हें अली में कोई ऐब नहीं मिलता। किस बुनियाद पर अली के खिलाफ बकवास करें, अली के खिलाफ कोई बात करें, अली के खिलाफ जबान खोलें? इन्हें कोई अली में ऐब ही नहीं मिलता। जब अली में ऐब नहीं मिलता तो अली के दुश्मन के फजाइल बयान करते। और आज यकम मुहर्रम थी, आपने देखा कि पाकिस्तान के बाद शहरों में चंद छोटे छोटे जुलूस निकले हैं और कई सालों से ये जुलूस निकल रहे हैं। ये जुलूस दर हकीकत किसी की मोहब्बत में नहीं निकाले जाते बल्कि ये आले मोहम्मद और हुसैन की दुश्मनी में निकाले जाते हैं। हमें इन जुलूसों के साथ कोई लेना देना नहीं है, हमें इनके साथ कोई गर्ज नहीं है, शौक से निकालें। लेकिन सवाल ये है कि ये सदियों के बाद इनको ये जुलूस आज क्यों याद आ गए? आज तक तो किसी की याद मनाना था बिदअत, किसी का गम मनाना था बिदअत, किसी के गम में जुलूस निकालना था बिदअत। आज अक्सर ये सब कुछ किस तरह बदल गया और ये बिदअतें किस तरह खत्म हो गई? अब गम मनाना बिदअत नहीं रहा, अब किसी की याद मनाना बिदअत नहीं है, अब किसी के लिए जुलूस निकालना बिदअत नहीं है। इसका मकसद क्या है, ये ऐसा क्यों हुआ? दर हकीकत ये सब दुश्मनान अहले बैत हैं, सब हुसैन के दुश्मन हैं। ये हुसैन के खिलाफ, हुसैन की आजादारी के खिलाफ अपनी भड़ास निकालना चाहते हैं। इनके दो प्लान, इनका ये दर हकीकत इनका प्लान बी है। इनका प्लान ये था कि हुसैन की इस आज़ादारी को बंद करवाया जाए,
हुसैन के इस मजलिस और मातम पर पाबंदी लगाई जाए, हुसैन के जुलूसों को रोका जाए। इसके लिए इन्होंने सर तोड़ कोशिश की, हत्ता के आज़ादारों के ऊपर हमले किए, गोलियां बरसाई, बम ब्लास्ट किए, छतों से पत्थर बरसाए, लेकिन जब हर तरफ से नाकामी का सामना हुआ, मुकम्मल तौर पर नाकाम होने के बाद इन्होंने प्लान बी पर अमल शुरू किया है। और प्लान बी ये है कि अगर हम हुसैन की आज़ादारी को रोक नहीं सकते तो कम अज कम इसको खालिस हुसैन की आज़ादारी ना रहने दिया जाए, इसके अंदर किसी दूसरे का भी हिस्सा शामिल कर दिया जाए, किसी दूसरे को भी इसमें हिस्सादार बना दिया जाए, ताकि कल कहा जाए अशरा हुसैन व फलां, अशरा हुसैन व फलां। और इस बात की दलील ये है कि ये लोग ये सब कुछ हुसैन की दुश्मनी में कर रहे हैं, इसकी दलील ये है कि ये लोग यकम मुहर्रम को जिस हस्ती का यौम वफात मनाते हैं, सही हदीस तो दूर की बात, ये अपनी किसी किताब से कोई एक ज़ईफ हदीस दिखा दें, अपनी किसी किताब से कोई ज़ईफ से ज़ईफ हदीस, कोई तारीख का एक हवाला पेश कर दें जिसमें ये लिखा हो कि इस शख्सियत की वफात यकम मुहर्रम को हुई है। कहीं ऐसा नहीं है, किसी ज़ईफ रिवायत में भी नहीं है। तो फिर ये यकम मुहर्रम को क्यों मनाते हैं, इन्होंने आगे पीछे से खींच के इसको यकम मुहर्रम में ले आए हैं, ये इस बात की दलील है कि दर हकीकत ये उस शख्सियत का दिन मनाना नहीं चाहते, दर हकीकत इनको दुश्मनी है हुसैन से, ये हुसैन की आज़ादारी इनको बर्दाश्त नहीं है, ये उसमें किसी को हिस्सादार बनाना चाहते हैं। और फिर दूसरी बात यह है कि आज तक तो आप हुसैन की आज़ादारी, हुसैन का गम नहीं मनाते थे, हुसैन के गम में कोई जुलूस नहीं निकालते थे, क्यों? क्योंकि आप लोग कहते थे कि हुसैन की आज़ादारी मनाना बिदअत है, किसी की किसी शख्सियत का यौम वफात मनाना बिदअत है, किसी के हक में जुलूस निकालना बिदअत है। लेकिन अब तो ये बिदअत नहीं रहा, आज तो ये सब कुछ बिदअत से खारिज हो चुका है। तो सवाल ये कि आज तुम्हें सदियों के बाद एक सहाबी का यौम वफात तो याद आ गया, लेकिन वो दिन आपको याद ना आया जिस दिन पूरी आले रसूल को ज़िबा कर दिया गया। अगर आपकी बात मान ली जाए दो मिनट के लिए, तो यकम मुहर्रम को ज्यादा से ज्यादा एक सहाबी कत्ल हुआ है, एक सहाबी की वफात हुई है, तो 10 मुहर्रम को तो रसूल का जिक्र गोशा कत्ल हुआ है, रसूल का नवासा मारा गया, पैगंबर अकरम का पूरा खानदान तह तेर किया गया। तो आप अगर यकम मुहर्रम मना सकते हैं तो हुसैन का गम क्यों नहीं मना सकते, हुसैन के गम में जुलूस क्यों नहीं निकालते? असल बात यह है कि इंसान को, इंसान उसी के गम में शरीक होता है जिसका, जिससे इंसान को मोहब्बत होती है, इंसान उसी के दर्द में शरीक होता है जिससे इंसान को मोहब्बत होती है। इनको हुसैन से मोहब्बत नहीं, इनको हुसैन का बोग्ज है, इनके दिल हुसैन के बोग्ज से लबरेज है, हुसैन से इतना बोग्ज है कि इनको हुसैन का नाम लेने वाले भी बर्दाश्त नहीं होते। सारा साल लोग गलियों से गुजरते रहे जैसे मर्जी गुजरते रहे, गलियों के अंदर जो चाहे करते रहे, यूं ही चंद लोग इकट्ठे हुए और या हुसैन कहते हुए गली से गुजरना चाहा, फौरन आगे से आगे हम इस जुलूस को नहीं गुजरने देंगे, उनके ऊपर गोलियां बरसाई जाती हैं, छतों से उनके ऊपर पत्थरों की बारिश की जाती है। ये हुसैन के साथ इतनी दुश्मनी, और ये समझते हैं कि शायद हम इस तरीके से किसी को वाकया इस अशरे मुहर्रम में शरीक बना सकते हैं। नहीं, ये हुसैन की आज़ादारी, अशरे मुहर्रम, ये किसी इंसान, किसी मुफक्किरे इस्लाम, किसी तंजीम, किसी मुल्क, किसी मज़हब का प्लान नहीं है, ये एक इलाही प्लान है,
ये खुदा का प्लान है, लिहाजा इसमें दुनिया की कोई ताकत इसको ख़त्म नहीं कर सकती, कोई ताकत इसमें कामयाब नहीं हो सकती। आज मुहर्रम की दूसरी शब है, 11 मुहर्रम को उसरा का कारवान करबला से चला और 12 मुहर्रम को कूफा पहुंचा। पहले ही उसरा के सरहाय मुबारक इब्ने ज़ियाद के पास पहुंच चुके थे। जब इब्ने ज़ियाद को पता चला कि असीरान करबला का काफिला कूफा के करीब पहुंच गया, तो उसने हुक्म दिया कि इन सरों को नेज़ों पर सवार किया जाए और इनको ले जाकर उस कारवान के साथ साथ लाया जाए, कारवान के आगे आगे लाया जाए। अलामा मजलिसी ने बिहारुल अनवार में रिवायत की है, ये रिवायत लिखी है, एक शख्स है जिसका नाम है मुस्लिम, ये मिस्त्री का काम करता है। ये उस वक्त कूफा के गवर्नर हाउस यानी कूफा के दारुल अमारा में मिस्त्री वाला काम कर रहा था। ये शख्स रिवायत करता है, कहता है मैं काम में मशगूल था कि एक दफ़ा मेरे कानों में शोर की आवाज़ आई, बहुत बड़ा शोर शराबा, मैं बड़ा हैरान हुआ। मैंने दारुल अमारा के खादिम से पूछा कि ये सब शोर शराबा, ये आहो बुका, ये चीखो पुकार, ये सब कैसा है? तो उसने मुझे बताया कि आज अभी अभी एक बागी का सर लाया जा रहा है। मैंने पूछा ये बागी कौन है? उसने कहा ये बागी हुसैन इब्न अली है। कहता मैंने अपना सर पीटना शुरू किया, मैं दारुल अमारा से बाहर आया ताकि बाहर जाकर बाहर का मंजर देखूं। कहता मैं दारुल अमारे के बाहर आकर खड़ा हुआ तो मैंने देखा एक वक्त उसरा का एक कारवान वारिद हुआ, 40 ऊंटों पर मुश्तमिल ये काफिला। जब करीब पहुंचा तो मैंने देखा चंद मस्तूरें हैं, उनके साथ छोटे छोटे बच्चे हैं, ऊंटों पर सवार हैं, एक ऊंट पर सैयद सज्जाद को सवार किया हुआ है, बेपनाना ऊंट, सैयद सज्जाद जंजीरों के अंदर जकड़े हुए, जंजीरों की वजह से उनकी गर्दन से खून जारी है। कहता है कूफा की औरतों ने बच्चों को नान और खुरमा देना शुरू किए तो उम्मे कुलसूम ने आवाज देकर कहा ए कूफे की औरतों, हम आले मोहम्मद हैं, हमारे ऊपर सदका हराम है, हमें ये नान और खुरमा नहीं चाहिए, हमारे ऊपर सदका हराम है। कहता है अभी उम्मे कुलसूम की गुफ्तगू जारी थी कि एक दफ़ा फिर मेरे कानों ने सुना एक बहुत शोर बरपा हुआ, हर तरफ से शोर हुआ की आवाज़ें थी। तो मैंने जब देखा गौर किया तो चंद सर हैं जो नेज़ों के ऊपर सवार हैं, उनके आगे आगे एक इन बहुत नूरानी सर है, ये हुसैन इब्न अली का सर है, नेज़ों पर सवार इन सरों को लाया जा रहा है। एक दफ़ा ज़ैनब आलिया की नज़र पड़ी, सामने नेज़े पर भाई का सर नज़र आया, अपनी पेशानी को ऊँट की पीठ पर मारना शुरू किया, पेशानी से खून जारी हुआ, हाय मेरा हुसैन, हाय मेरा हुसैन। बस अला लानतुल्लाह अलल कौम अज़्ज़ालिमीन व सय्यालहुम अल्लज़ीना ज़ालमू।